चलो आप सुनाओ आज। कौन सी है हार ले आ गया? ये रॉयल एनफील्ड के शोरूम में हार्ले की बाइक फैट बॉय। हेलो एंड वेलकम गाइस, क्या हाल है भाई सबके। तो अभी रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर पे आया हुआ था मैं। ये है अपनी बुलेट 500 सीसी क्लासिक। तो इसकी मैं थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। क्या प्रॉब्लम आ रही थी भाई? फ्यूल इंजेक्टर में प्रॉब्लम आ रही है। फ्यूल इंजेक्टर में तो रेस नहीं पकड़ रही मतलब? हाँ मतलब कभी कभार छूट जाती है, पावर नहीं आ पा रही पूरी, तो बीच में झटके ले रही है मतलब? हाँ ओके। कचरा। तो इसका फ्यूल इंजेक्टर है 500 सीसी का। इसके फ्यूल इंजेक्टर में कुछ दिक्कत आ रही है। आज पूरा इसका फ्यूल इंजेक्टर खुलेगा, तो उसी के लिए वीडियो है ये। जो ले रही झटके हल्के हल्के है नहीं, जो है बीच में ले हल्के हल्के झटके। ये पूरा बॉक्स निकलेगा स्टार्ट। ठीक ठीक। ये भाई लग गया काम पे और डोल टूल उठा के लिया। तो उसका जो फ्यूल इंजेक्टर है तो डिजिटल हो गया सारा। मैंने सुना था कि अगर ख़राब हो जाए तो पूरा फ्यूल इंजेक्टर ही चेंज होता है इसका, ऐसा कुछ है इसमें? नहीं, अभी तो हम टोटल बॉडी क्लीन करेंगे। गाड़ी में जो दिक्कत आ रही है, मिसिंग की प्रॉब्लम है, गाड़ी बंद हो रही है बार। चलते चलते झटका लेगा मतलब कभी कभी जो मिस फायर सी कर रही है ना गाड़ी, हाँ। तो सबसे पहले हम टोटल बॉडी क्लीन करेंगे उसकी। ठीक। उसके बाद में देखते हैं क्या होगा। ठीक ठीक। तो कहाँ है इसका फ्यूल इंजेक्टर पूरा जो मेन है? इंजेक्टर ये था। अच्छा, पीछे की साइड अभी में। टोटल बॉडी खोल रहे हैं हम आगे की। ये है टोटल बॉडी इसकी। ठीक ठीक। ये देखो कितनी गंदगी हो रही है इसमें। अब ये क्लीन करेंगे हम। ये पूरा क्लीन होगा, गंदा हो रहा था अंदर से, इसी की वजह से झटके ले रही है। तो सारी जितनी क्लासिक है 350 सीसी, हाँ उनमें भी फ्यूल इंजेक्टर है सब में है। तो सब में यही दिक्कत होगी मेन अंदर। ये 500 है। ये 500 है तो वैसे 350 में जो फ्यूल इंजेक्टर है झटके अगर ले रही है तो उसमें मतलब इसी की दिक्कत है। सबसे पहले यहीं जाना पड़ेगा, ठीक, बाद में आगे देखेंगे। और ये जो डिजिटल मीटर है ये क्या चीज़ है? ये तो डोल टूल है हमारा, गाड़ी को पूरा डायग्नोस करने के लिए। क्या करने के लिए? डायग्नोस यानी को ठीक करने के लिए मतलब। हाँ समझ गया। ये स्प्रे से क्लीनर है। तो फ्यूल इंजेक्टर बढ़िया है या कार्बोरेटर बढ़िया है? दोनों अपनी अपनी जगह सही है। हाँ जैसे फ्यूल इंजेक्टर ज़्यादा सही है। ज़्यादा सही है। तो इसमें कोई माइलेज का भी वो रहता है कि बेनिफिट की माइलेज बढ़िया देती है? सबसे बड़ी बात है स्टार्टिंग बढ़िया देती है गाड़ी की। स्टार्टिंग बढ़िया देती है, पिकअप बढ़िया देता है हाँ। फ्यूल इंजेक्टर से। अच्छा, ये है भाई क्लासिक 500 सीसी। ये अपना भाई मोहित। और चेक करें ज़रा। कैसी आवाज़ आवे? तो मेरे वाली में भी आवे सब। ठंडी बाइक तो बिल्कुल ठंडी में नहीं है, ये गर्म का है। सब अच्छा मजा आवा चला। हो गई क्लीन? हाँ जी बिल्कुल ये क्लीन। देखो भाई पूरी क्लीन हो गई है। थ्रोटल बॉडी है ना? हाँ जी टोटल बॉडी। तो ये पूरा क्लीन कर दिया भाई ने, स्प्रे मार के उस पर क्लीनिंग का और कपड़े से बाकी सारा क्लीन कर दिया है। अब अगला क्या होगा स्टेप इसमें? बस फिट करके स्टार्ट करेंगे फिर चेक करते हैं क्या होगा। अच्छा, फिर ये डिजिटल मीटर से चेक करोगे? डोल टूल कर दिया फिट? हाँ अब फिट कोई बात नहीं, ना तो हो जाए। अब देखो चलो जी, ये क्लीन करके दोबारा फिट कर दिया। अब इसे चला के ट्रायल लेंगे इसका और उसके बाद जो है ये डिजिटल मीटर इसमें चेक करेंगे रेटिंग। यो किस चीज़ का पाइप भी है? ये तो ब्लेजर पाइप। यो ख़राब हो रहा था तब। हाँ ये खराब। ये पाइप भी नया डला है, थोड़ा ख़राब हो रहा था। ये इसके साथ साथ जो है स्पार्क प्लग भी क्लीन करा हुई है ना।
गया इसका सारा हाँ फिक्स? जी, पूरी गाड़ी आपकी डायग्नोस कर दी है। ठीक है ना। बंद कर दो। प्रॉब्लम थी आपकी वो भी दूर हो वो झटके ले रही थी जो, गई। हाँ जी, ये रही। तो इससे इसकी टोटल बॉडी क्लीन करनी पड़ी, रस्ट आ रहा था बहुत ज़्यादा, कार्बन जम गया था बहुत ज़्यादा। ठीक ठीक, इसे बंद कर दो। और फिर इसका TPS वगैरह हमने सेट करा डोर ठीक। टूल लगा के। ठीक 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 है ना, वोल्टेज ज़्यादा नीचे डाउन उसकी वजह से भी गाड़ी मिसफायर कर रही थी, झटके ले रही थी। झटके ले रही थी बीच बीच में। उसको डायग्नोस करा पूरा, सेट करने के बाद जब गाड़ी हमने प्रॉपर कर दी। ठीक ठीक, तो ये है भाई इसके जो दिक्कत आ रही है झटके ले रही थी बाइक, ये वो जो है ठीक हो चुकी है। इसका फ्यूल इंजेक्टर भी क्लीन कर दिया था। बाकी ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर कमेंट करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब मार देना घंटा बजाने के साथ। मिलते हैं भाई किसी नई वीडियो में, बाय। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading